अदरक जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप उसको डेली अपनी लाइफ में आधे इंच का टुकड़ा, चाहे आप चटनी में डाल लें, चाहे आप उसको क्या कहते हैं वैसे सैलड के तौर पे, लेकिन कच्ची चटनी एक मैं बताने लगी हूँ, उसके अंदर वो डायरेक्ट अभी खा सकते हैं आप बाइट के अंदर सैलड के साथ किसी भी तरीके से, लेकिन ये नहीं कि आपने अदरक का पीस उठाया और मुंह में डाल लिया। कच्चा इस तरह खाना कि आपने पुदीना, धनिया, सब्ज मिर्च और लहसुन और साथ में आपने अदरक का टुकड़ा, ये सारी चीजें ना कॉम्बिनेशन, साथ में थोड़ा सा आप वो डाल लें अनारदाना, ठीक है। हाँ, इसकी आपने चटनी बनानी है और ये चटनी गर्मी है, सर्दी है, हर मौसम में अवेलेबल होती है सारी चीजें। ये जो चटनी आप अपनी जिंदगी में शामिल कर लें तो मैं कहती हूँ कि आपको मैदे के, जिगर के, मसाने के, पथरी के कोई मसले होंगे ही नहीं।